وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد فمغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. صدق الله العظيم. درشی پڑھنے سے دنیا کی حقیقت اللہ پاک نے بیان فرمائی ہے اس آیت میں کہ جان لو بے شک دنیا کی زندگی کھیل تماشا ہے اور زیب و زینت اختیار کرنا ہے, ایک دوسرے پر فخر کرنا ہے, اور مال میں ایک دوسرے پر کثرت کرنا ہے, مال میں اور اولاد میں. واقعی کھیل تماشا ہے. اللہ پاک نے جو فرمایا سچ فرمایا. پیدا ہوتا ہے انسان بچپن میں, وہ ساری وہ جو عمر ہوتی ہے کھیلنے کی عمر, کبھی اخروٹ کھیل رہا ہے, کبھی گولیاں کھیل رہا ہے, کبھی مٹی کے ساتھ کھیل رہا ہے, کبھی مٹی کے گھر بنا رہا ہے, پھر جس وقت گھر بن گئے اس کو توڑ کے چلا جاتا ہے. اس طرح ساری زندگی انسان بناتا رہتا سارا کچھ چھوڑ کے توڑ موڑ کے چلا جاتا ہے, اگلے پچھلے اولاد کے لیے چھوڑ کے چلا جاتا ہے, پچھلے ورثہ کے لیے چھوڑ کے چلا جاتا ہے. ایسے ہے کہ نہیں بھائی؟ کیوں بھائی؟ اسی طرح ہے نا, مٹی کے گھر بناتا ہے, مٹی میں پیر دے کے بناتا رہتا ہے کہ جی میرا گھر ہے, جی فلانے کا, بعد میں توڑ کے چل جاتا ہے. تو اچھا پھر دیکھو بچپن میں جس وقت ہم بھی, میرے ذہن میں بھی ہے, آپ کے ذہن میں بھی ہوگا, اگر کوئی اخروٹ ہار جاتا نا تو ایسے تھا جیسے دنیا لوٹ گئی, اس کی سارا کچھ ہی ہار گیا. تو اگر کوئی مٹی کا گھر بنایا نا, کوئی دوسرا بچہ توڑ گیا, تو ایسے تھا سارا کچھ ہی جیسے فنا ہو گیا. وہ بعد میں جیسے تھوڑا انسان بڑا ہوتا ہے تو اس پر انسان کو ہنسی آتی ہے کہ یار چھوٹی چھوٹی چیزیں دیا میں دل چھڑ کے بیٹھے تھے, حالانکہ کی ہے. پھر جوانی آتی ہے, جوانی میں انسان پھل جوبن شباب, وہ ہر اپنے بس اپنے آپ کو دیکھتا رہتا ہے, شیشہ کبھی منہ ادھر دیکھ کر لیا, کبھی بال ادھر کر لیا, کبھی میک اپ کر لیا, کبھی فلانی چیز کر لی, وہ جوانی اسی طرح. تو کبھی یعنی انسان کی جوانی پورے غرور و تکبر سے کسی کے ساتھ گزرتی ہے, اور کبھی بعض لڑاکے ہوتے ہیں تو لڑائی جھگڑے اس کے ساتھ پھٹا, کبھی اس کے ساتھ لڑائی, کبھی اس کے ساتھ جھگڑا, اسی کرتے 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 اس کی جوانی گزر جاتی, پھر بڑھاپے کی طرف آ جاتا ہے, بڑھاپے میں آ کے سر ہلنا شروع ہو جاتا ہے, ہاتھ ہلنے شروع ہو جاتے ہیں, پھر وہ اونچا سننا شروع ہو جاتا ہے, نظر نہیں آتا, بڑی ساری آنکھ لگ جاتی ہے, ہاتھ میں کھونڈی آ جاتی ہے, لاٹھی آ جاتی ہے ہاتھ میں, پھر وہ پیر بھی کام کرنا چھوڑ جاتے ہیں, پھر کبھی پیر آگے رکھتا ہے, کبھی پیچھے, کبھی آگے کبھی پیچھے, پھر جا کے کہیں سڑک گزرتی ہے, سڑک پار کرتا ہے. تو اس طرح کرتے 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 وہ پھر لوگوں کو کہتا ہے یار کوئی میرے پاس ہی بیٹھ جائے, اپنی اولاد کو بھی کہتا ہے یار پاس ہی بیٹھ جائے کر, میری گال نہیں سن دے, میری گال سننے والا کوئی نہیں, میری اولاد بھی میری گال نہیں سن دی. تو کیونکہ اتنا وقت ہی نہیں ہوتا کسی کے پاس, اتنا ٹائم ہی کسی کے پاس نہیں ہوتا. تو پھر وہ کوئی بھی مل جاتا ہے نا, اس کو پکڑ کے بیٹھ کے یار اپنے دکھ سنانے, اپنے دکھ شیئر کرنے کے لیے بھی کوئی آدمی اس وقت نہیں ملتا, اگر مل جاتا ہے تو پھر وہ اتنا سناتا ہے کہ لوگ کہتے ہیں یار اس کے پاس نہ بیٹھو, یہ ٹائم بہت ضائع کرتا ہے. وہی ہے کہ لوگ آ کے ملنے آتے تھے, وہی ہے کہ پاٹھ بیٹھنے کے لیے تیار نہیں ہے. تو یہ انسان کی حقیقت ہے, یہ انسان کی حقیقت اللہ پاک نے بیان فرما دی کہ کھیل تماشا ہے. آیا بچپن اس وقت پتہ چلتا ہے جس وقت بچپن کی لہریں گزر جاتی ہیں, بہاریں جو بچپن کی ہوتی ہیں, جو مزیدار زندگی ہوتی ہے نا, وہ گزر جاتی ہے, پھر جا کے بچپن کو یاد کرنا شروع ہو جاتا ہے. یار بچپن بڑی مزیدار سی, کاش وہ لوٹ کے آ جائے واپسی, سکول جاندے سی, کھیلتے سی, کودتے سی, مزے کردے سی, انجوائے کردے سی, نہ کوئی پوچھنے والا سی, نہ کوئی دسنے والا سی, نہ کماؤن کی ٹینشن, نہ اولاد کی ٹینشن, کوئی ٹینشن نہیں سی. تو اسی طرح کرتے کرتے پھر جس وقت بڑا تھوڑا بڑھاپے سے جوانی سے آگے گزرتا ہے بڑھاپے کی طرف, تو پھر وہ اولاد کی ٹینشن شروع ہو جاتی ہے, اس کا یہ کرنا ہے, اس کی شادیاں کرنی ہے, اس کے بیاہ کرنے ہیں, اس کی فلانی پریشانی ہے, اس کی سیٹل میٹل کرنا ہے, اس کو دوسرے ملک میں بھیجنا ہے, ساری ٹینشن ہے ساری اولاد کی شروع ہو جاتی ہے, اسی غم میں مر جاتا ہے. تو یہ انسان کی زندگی ہے. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں دنیا کی زندگی کھیل تماشا ہے بھائی, آیا اور پھر ایسے مٹ جاتا ہے دنیا سے جیسے کبھی آیا ہی نہیں تھا. ہم سے پچھلے لوگ دیکھ لو آئے دنیا میں, اسی طرح ہم جس طرح ہم بڑے سیانے شمار ہوتے ہیں, بھائی بڑا بابا فلانا بڑا سیانا ہے, ہر کوئی آدمی اپنے آپ کو سیانا سمجھتا ہے, تو وہ ہم سے زیادہ سیانے سمجھتے تھے اپنے آپ, تو ہم ان سے زیادہ اپنے آپ کو سیانا سمجھتے ہیں. وہ چلے گئے ہمارے دادے پردادے, اس سے اوپر لاکھوں انسان چلے گئے, تو ہم 100 سال 200 سال کے بعد ہمارا کوئی نام لینے والا دنیا میں نہیں ہوگا, ایسے ہے کہ نہیں بھائی؟ کسی کو یہ بھی نہیں پتا ہوگا کوئی راؤ صاحب تھا, کوئی چودھری صاحب تھا, کوئی ملک صاحب تھا, کسی کو کچھ پتا بھی نہیں ہوگا کون کیا تھا,
किसी का कब्र, किसी आदमी को कब्र का भी नहीं पता होगा। हम अपने परदादे की कब्र का किसी को नहीं पता भाई, शायद किसी एक आदमी को माड़ा मोट याद हो, तो परदादे की कब्र, उससे ऊपर का परनाने की कब्र का पता किसी को भी, कोई पता नहीं। तो हम भी ऐसे ही मिटा जाएंगे, बिल्कुल ख़त्म हो जाएंगे, नेस्त नबूद हो जाएंगे, पता भी नहीं होगा कौन कहाँ था क्या था, कब्रों का भी पता नहीं होगा। तो ये इंसान की ज़िंदगी है जिसके पीछे सुबह से लेकर शाम तक हराम खाता है, कभी उसका उसको रगड़ा फेर दिया, कभी उसको छुरा फेर दिया, कभी उसका धोखा दे के दो नंबरी कर ली, कभी उसके साथ कर ली, कभी ज़मीनों में, कभी माल में, कभी जायदाद में, कभी बेटियों का हक खा गया, कभी किसी का हक खा गया, ये करते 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 उसकी ज़िंदगी गुजर जाती, फिर वो अफसोस करता है आगे जाके। तो इसलिए अल्लाह ताला ने फरमाया कि दुनिया की ज़िंदगी क्या है भाई, खेल तमाशा है। तो हमारी हुकूमतें देख लो, खेल तमाशे में लगी, क्रिकेट टीमें बनाई हुई हैं, ये फलानी चीज़ की टीम है, ये लाखों करोड़ों रुपए खेल पे लगा देते, फिर ऐसे करते हैं जिस तरह जंग होगी। हमारे वजीर साहब का, शेख रशीद साहब का एक बयान था कि इंडिया से जीत गए बस समझ लो, बाकी सारे मुल्कों से हार भी जाएं तो कोई टेंशन नहीं, जंग की जगह बना दी खेल। हालांकि खेल के ऊपर करोड़ों रुपया लगा देते हैं, दूसरे मुल्क की टीमें आ रही हैं, हमारे मुल्क की टीमें जा रही हैं, तो हमारे हुक्मरान, हमारे वजीर, मशीर, हमारी अवाम सारी खेल के पीछे लगी हुई है भी। बताओ इससे को मुल्क फतह होना है? हाँ, अगर किसी ने खेलना है अच्छे खेल के लिए तो हमारा दीन भी इसकी हौसला अफजाई करता है, कोई अच्छा खेल हो, जिस्मानी वर्जिश हो, जिस घोड़ दौड़ जिसको कहते हैं, नेज़ाबाजी हो गई, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी फरमाया करते थे, खेलते थे बगैर जुआ के जो होती थी, इस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी शिरकत फरमाते थे। तो जो अच्छे खेल हैं उसकी हौसला अफजाई भी करता था हमारा दीन। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घोड़ दौड़ में भी हिस्सा लेते थे और नेज़ाबाजी में भी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नेज़ाबाजी हो रही थी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने अजवाज मुताहरात को भी दिखाई, ज़ौजा मुताहरा सय्यदा आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा को भी दिखाई, देख लो भाई, सय्यदा आयशा पर्दे में, सय्यदा आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने आप सल्लम का अपनी थोड़ी मुबारक रखी और सारा मंजर देखा, आप सल्लम ने खुद दिखाया उनको, देख लो। फरमा जिस वक्त तक सय्यदा आयशा रज़ी अल्लाह तआला ने फरमा दिखाते रहे मुझे, मतलब कोई अच्छा खेल हो तो हमारा दीन क्या करता है, उसकी हौसला अफजाई करता है। फजूल खेल है वो, खेल देख रहे हैं टीवी पर, सारी दुनिया बैठ के काम काज छोड़ के सारी दुनिया टीवी पर बैठी, इंतहाई अहमक किस्म की हमारी कौम है, हमारी हमारे अहमक किस्म के हमारे हुक्मरान है, तो सारी कौम को इस तरफ लगा, बाकी काम जो करने के वो होते नहीं इनसे। महंगाई हद से ज़्यादा है, गरीब मर रहा है, हद से ज़्यादा महंगाई, खेल पर लगाया हुआ कौम को। फिर दूसरा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी बीवियों के साथ भी खेला करते थे। हमारे यहाँ क्या होता है भाई कि बीवी के साथ हंस के बोलना या अच्छे अखलाक से बोलना, कहने लगे जी ये तो बीवी थले लग गया है, ये तो रनमरीद हो गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सय्यदा आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा के साथ दौड़ भी लगाते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी बीवी सय्यदा आयशा उम्मुल मोमिनीन रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के साथ क्या करते थे भाई, दौड़ भी लगा देते थे पर्दे में। अच्छे खेल की हमारा दीन भी हौसला अफजाई करता है। तो इंसान घर में अच्छा वक्त गुजारे, ये ना हो घर में जाए तो थानेदार बन जाए, बच्चे भी कहें भी आ गए भाई थानेदार साहब आ गए, आया आँदे गाना गड़नी शुरू करती हैं, कोई इधर भांड चाके इधर मार, कोई इधर मार, कोई इधर मार, ऐसा ना हो। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी ज़ौजा मुताहरा के साथ दौड़ भी लगाते थे, अपने दिखा भी देते थे कोई गेम हो रही है तो पर्दे में दिखा देखना भी ठीक है, कोई सही गेम हो, फजूल गेम ना हो जिससे अपना वक्त भी ज़ाया हो, अगले आदमी का वक्त भी ज़ाया हो। जिस तरह कबड्डी है, कबड्डी में आदमी का क्या होता है, बेसतर नंगा होता है, यानी जो कच्चे उनके पहने होते हैं, जो लिबास होता है तो वो नाफ से लेकर घुटनों तक जो ज़रूरी है छुपाना, तो वो घुटनों तक छुपा नहीं होता, हाँ घुटनों तक छुपा हो तो फिर वो सतर छुप जाता है। तो ऐसी गेम जिसमें सतर का भी मतलब ख्याल ना रखा जाए। आजकल तो क्रिकेट के अंदर भी वो डांस होते हैं, आजकल क्रिकेट में भी क्या होते हैं भाई, डांस करती हैं लड़कियाँ, तो सारा कुछ ईमान ज़ाया कर देती हैं, जो ईमान वालों को बेचारे को, तो ईमान वाले पहले वेले हैं जाके बस देखने बैठते हैं, टीवी पर भी, रेडियो पर, इधर उधर सारे बैठे होते हैं। अच्छा फिर पहले देखने में वक्त ज़ाया करेंगे, फिर बाद में देख दूसरे के साथ बैठ के तबसरा करेंगे, सुनाओ भी की बना, वो फलाना खिलाड़ी बड़ा सोना खेलता सी भाई। बस इस काम के पास यही टाइम है, ये सारा अपना कीता कराया सारा यही कर रहे हैं बैठे, बस अपना वक्त ज़ाया कर रहे हैं, अपना भी अगले आदमी का भी, और करने के लिए ना हमारे पास कुछ है ना अगले आदमी के पास कुछ है, सारे वेले हैं, सारे निखटू हैं, हमारे हुक्मरान भी और हमारी अवाम भी। तो अल्लाह पाक फरमाते हैं कि दुनिया की ज़िंदगी खेल तमाशा है और ज़ीब ज़ीनत है और फ़ख्र करना है एक दूसरे पर, आपस में एक लोग दूसरे पर फ़ख्र करते हैं, उसने इतने मरले ले लिए मैं पीछे रह गया, उसने इन्हें मज्जा ले लिया मैं पीछे रह गया, इन्हें उन्हें मरबे ले लिए, इन्हें किले इकट्ठे कर लिए उन्होंने, मैं रह गया पीछे, मतलब इसी चक्कर में लगे रहता है इंसान,
तो माल जोड़ता रहता है, जोड़ता रहता है, जोड़ता रहता है, फिर बिलाखर उसकी हवा निकल जाती है, वह पता चलता है वो गया कब्रिस्तान में। वतकासर उन फिल्म वाल वाल औलाद, माल और औलाद में एक दूसरे पर कसरत पर फख्र करते हैं, एक दूसरे से आगे बढ़ते हैं, यानी उसके पास इतनी वाला यार, उसके अच्छे इतने बच्चे हैं, उस पर सड़ना शुरू हो जाएंगे, अल्लाह ने उसको औलाद क्यों दे दी। ये तो अल्लाह ताला के काम है भाई, इंसान के इख्तियार में है ही नहीं औलाद, तो उस पर भी जलते हैं लोग। कमासले गई सिन आज अबल कुफार, ये किसान की खेती जिस तरह होती है तो उसको अच्छी लगती है, ये अपना सब्जा सब्जियाँ फिर मकई चावल फलां जो चीज़ भी बेचता है, जो इस वक्त वो उगती है ना, तो किसान को बड़ी अच्छी लगती है। सुम्मा यही जो फतरा हो मुस्फरन, फिर फरमाया वो क्या हो जाती है, जर्द हो जाती है। कोई भी सब्जी कोई भी सब्जा उगता है तो बाद में क्या हो जाता है, वो भी जब पीला होना शुरू हो जाता है। सुम्मा या कौन होता है, फिर वो रेजा रेजा हो जाता है। मकई है देखो हम निकालते हैं, गंदम है निकलती कितनी खूबसूरत लगती है, फिर वो थ्रेशर के जरिए उड़ा के फेंक देते हैं, कचरा कचरा। इस तरह मकई है उसके गोल निकाल के वो फेंक देते हैं, चल भाई। तो इस तरह इंसान की ज़िंदगी की मिसाल अल्लाह पाक ने दी है कि जिस वक्त बूढ़ा हो जाता है किसी काम का नहीं रहता। ज़िंदगी की मिसाल भी ऐसे, बचपन जवानी बुढ़ापा ज़िंदगी ख़त्म। वफ़ील आखिरत अज़ाब उन शदीद, और आखिरत में सख्त अज़ाब होगा जो नाफरमान होगा जिन्होंने वक्त ज़ाया किया। वमग़फ़िरत मिन अल्लाह व रिज़वान, जो फरमा बरदार होंगे उनके लिए अल्लाह की तरफ से बख्शिश होगी, अल्लाह की रज़ा होगी उनके लिए। और नहीं ये दुनिया की ज़िंदगी खेल तमाशा है, मताउल गुरूर धोखे का सामान है। दुनिया की ज़िंदगी क्या है भाई, धोखे का सामान है। अगर किसी मिसाल के तौर पर किसी आदमी ने 1,00,000 रुपये इकट्ठा कर भी लिया, 1,00,00,000 रुपये इकट्ठा कर भी लिया, तो उसने कौन सा तीर मार लिया, वो मर जाएगा, ख़त्म हो गया, पिछलों के लिए रह गया। मरबा ज़मीन का ख़रीद भी लिया तो किसके लिए है भाई, पिछलों के लिए छोड़ के चला जाएगा, आपसे पहले पता नहीं कितने आए। तो ये धोखे का सामान सारा। अल्लाह पाक ने क्या सबक दिया, अच्छा देखो दुनिया की मिसाल दे के साथ ही आगे जन्नत की बात की है, और मैं साबिकू इला मग़फ़िरति मिन रब्बिकुम, दौड़ो तुम एक दूसरे से आगे बढ़ो तुम अपने रब की मगफरत की तरफ, व जन्नतिन और जन्नत की तरफ, जन्नत की तरफ तुम दौड़ो, दुनिया का सामान इकट्ठा करने के चक्करों में ना रह जाना। क्या करना, जन्नत की जन्नत का सामान इकट्ठा करना, कब्र का सामान इकट्ठा करना, आखिरत के लिए फिक्र करना। तो वो जन्नत क्या है, अर्ज़ुहा कार्ज़ समाई वल अर्ज़, उस जन्नत की चौड़ाई जमीनों आसमानों की चौड़ाई की तरह है, यानी जमीन से लेकर आसमान तक जितना ये खला है इतनी सिर्फ जन्नत की चौड़ाई है। तो लंबाई इसका मतलब लंबाई ज़्यादा होती है, लंबाई इससे भी ज़्यादा होगी, इतनी बड़ी जन्नत अल्लाह पाक एक जन्नत की जन्नती को अता फरमाएंगे। तो तैयार किन के लिए की गई है, उद्दत लिल्लज़ीना आमनु बिल्लाहि व रसूलिही, जो अल्लाह और उसके रसूल पर ईमान लाते हैं उन लोगों के लिए अल्लाह पाक ने ये जन्नत तैयार की है। अच्छा अल्लाह ताला ने फार्मूला भी बता दिया कि ये जन्नत मिलेगी किन किन को भाई, जो अल्लाह पर भी मान लाते हैं और उसके रसूल पर भी मान लाते हैं। ज़ालिका फ़ज़लुल्लाह युतीहि मन यशा, अल्लाह का फ़ज़ल है जिसको चाहता है अता फरमाता है, वल्लाहु ज़ुल फ़ज़लिल अज़ीम, अल्लाह बड़े फ़ज़ल वाले हैं, अपने फ़ज़ल से अता फरमाते हैं। हमारी हैसियत नहीं है, हम अपने नेक अमाल की वजह से जन्नत में नहीं जा सकते, अल्लाह की रहमत प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके पर चलने की बरकत से हम जन्नत में जाएंगे। ये अल्लाह का फ़ज़ल है हम पर, अल्लाह का फ़ज़ल है कि अल्लाह पाक ने हमें ये हमारे दीन दिया, हमें कुरान मजीद दिया, अल्लाह का एहसान है, अल्लाह पाक हमें जन्नत अता फरमाएंगे। अल्लाह पाक हमें इन बातों को समझने की अमल की तौफीक बख्शे। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो की अपडेट आपको मिल सके।